एक गांव में दो चिकन बिरयानी बेचने वाले रहते थे। एक बिरयानी वाला का नाम रामू और दूसरा बिरयानी वाला का नाम सोमू। रामू हमेशा अपना ग्राहकों के साथ सम्मान से पेश आएंगे। सोमू और उनकी दादी कभी भी अपनी संरक्षकों का सम्मान नहीं करते थे। ग्राहकों की आने समय है, मेरे पास सब कुछ तैयार है, मुझे ग्राहकों की अच्छी देखभाल करनी है। दादी, हमें रामू से ज्यादा बिरयानी बेचनी है, इसलिए तुम्हारे मुंह बंद रखे। अरे बेवकूफ, अगर तू रामू की तरह अच्छी तरह से बिरयानी तैयार करते हैं तो मैं मेरा मुंह बंद क्यों रखूं? दादी, मुझको बहुत भूख लग रही है, मुझको एक प्लेट गर्मा गर्म बिरयानी दे दो। अरे बाप रे, तुम बहुत मोटे हो। मैं तुमको बिरयानी दूंगा, लेकिन खाने के लिए कुर्सी पर मत बैठो, कुर्सी टूट जाएगी। क्या मुझे खड़े होकर खाना चाहिए? क्या तुमको कोई मतलब है? यही कारण है कि तुमको तुम्हारा दुकान पर कोई ग्राहक नहीं मिलता है। मैं रामू की दुकान पर जाकर खाऊंगा। रामू, जब से तुम्हारे कहा था कि मैं सोमू की दुकान पर गया था, लेकिन वह दादी बिना इज्जत की बात कर रही है। यहाँ की बात मैं सोमू की दुकान पर नहीं जाऊँगा। मुझे एक चिकन बिरयानी दे। सर, वह एक बूढ़ी औरत है, कृपया उसे क्षमा करें। यह आपके बिरयानी है, गर्मी है, खा लो। वाह, बिरयानी बहुत अच्छी है। रामू, तुम्हारे बिरयानी खाने के बाद मेरा गुस्सा कम हो गई। मुझे बहुत भूख लग रही है, मैं बिरयानी खाऊंगा। बेवकूफ, तुम ग्राहकों के लिए बनाए बिरयानी क्यों खा रहे हो? मूर्ख, यहाँ से चले जाओ। इस बिरयानी को बर्बाद करना चाहिए, मैं इसे वापस ड्रम में रखूंगा। दादी, एक चिकन बिरयानी दे दो। अरे तो मैंने कल तुमको किराने के सामान खरीदने के लिए पैसे उधार लेते देखा था। तू पहले मुझे पैसे दो, फिर मैं तुम्हें बिरयानी दूंगा। अरे दादी, इस तरह बात करने के पर हमारे सभी ग्राहक रामू के दुकान पर जाएंगे। अरे रामू, मुझको एक प्लेट गर्मा गर्म चिकन बिरयानी दे। सर, ये लीजिए आपका गर्मा गर्म चिकन बिरयानी, कृपया खा ले। वाह रामू, क्या स्वाद है। वाह रामू, क्या स्वाद है। वाह रामू, बिरयानी बहुत स्वादिष्ट है। हे भगवान, रामू की दुकान पर इतने ग्राहक है और हमारे दुकान पर कोई नहीं। हमारे बिरयानी में कॉकरोच चल रही है। अरे ये सोमू कहाँ है? मैं उसके खर्राता सुनाता हूँ। आप देखिए मैं क्या करना जा रहे हो। अरे आलसी सोमू, जागो, देख रामू की दुकान पर कितना ग्राहक है। हाँ दादी, उनके कई ग्राहक हैं। उनकी बिरयानी जल्दी खत्म हो जाएगी। इससे पहले कि ये खत्म हो जाए, हमारे लिए बिरयानी खरीद कर ले आओ। अरे बेवकूफ, हमेशा खाने के बारे में मत सोचो। हमें कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे रामू का कोई ग्राहक ना हो। सभी ग्राहक हमारे दुकान पर आए। रामू, पैसा ले लो। धन्यवाद जी। रामू, पैसा ले लो। धन्यवाद जी। ये साड़ी कितना है? 500 रुपया भैया। चोर चोर पकड़ो, चोर चोर चोर। क्यों चोरी कर रही है साड़ी? तुम चोर नहीं लगते, बताओ तुम चोरी क्यों कर रही हो? भाई, मैं चोर नहीं हूँ। मेरे माँ 1 महीने तक वही साड़ी पहनती है। मैं अपनी माँ के लिए एक साड़ी नहीं खरीद पा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास नौकरी नहीं है। मुझे माफ़ कर दे भाई, मुझे माफ़ कर दे। ठीक है, अगर मैं तुम्हें नौकरी दूंगा तो तुम काम करोगी? मैं निष्ठा से काम करूंगा भाई। रामू उसका दुकान में नहीं है, वह चोर से बात कर रहा है। उसके वापस दुकान पर आने से पहले मैं उसके बिरयानी में यह जहर मिला दूंगा। जो ग्राहक उसका बिरयानी कहेंगे उसे पेट खराब हो जाएंगे। हा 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 हा। भाई, क्यों माफ कर रही हो? उसे पुलिस को सौंप दे। सोमू, वह चोर नहीं है, मैंने उसे नौकरी दे, मैंने उसे देखभाल करूंगा। रामू मेरे बेटे से बात कर रहे हैं। इससे पहले कि वह नोटिस करे, मैं बिरयानी ड्रम को बदल दूंगा।
मैं अपने कॉकरोच बिरयानी को उस पे स्वादिष्ट बिरयानी के साथ बदलूंगा। दादी, मैंने एक काम किया, इसके वजह से रामू का नाम खराब हो जाएगा। सोमो, मैंने भी एक काम किया, जल्दी तुमको हमारा दुकान में और ग्राहक दिखाई देंगे। रामू, मेरे और मेरे बीवी के लिए बिरयानी लाओ। इंस्पेक्टर सर, मैं आपको अपनी दुकान पर पाकर बहुत खुश हूँ। सोमू के पास आज कोई ग्राहक नहीं था। वह बिरयानी को भी बहुत अच्छी से तैयार करता है। यदि आप बुरा नहीं मानता है तो क्या आप उनकी दुकान पर आ सकता है और उनकी मदद कर सकता है? रामू, मैं तुम्हारे बारे में जानता हूँ, तू एक अच्छा आदमी है। हाँ, मैं सोमू की मदद करूँगा। सोमू, मेरी और मेरी बीवी की बिरयानी लाओ। इंस्पेक्टर सर, यकीन है कि मैं आपको गर्मा गर्म बिरयानी मिलेगा। साहब, ये लीजिए बिरयानी। मैडम, ये लीजिए बिरयानी। बढ़िया, बिरयानी से रामू की बिरयानी जैसे महक आती है। जी, मेरे पेट में दर्द हो रही है, मुझे बेहोशी आ रही है। अरे, मेरा पेट भी दर्द कर रहा है, मुझे भी बेहोशी आ रही है। सोमू, तुमने और तुम्हारे दादी ने इस बिरयानी में क्या किया? अरे, ये क्या है? मैंने रामू की बिरयानी में जहर मिल दिया, लेकिन इंस्पेक्टर को पेट में दर्द कैसे हुआ? अरे बेवकूफ, मैंने रामू के साथ हमारी बिरयानी बदल दी, यही आश्चर्य था। लेकिन तुमने उसमें खाने का जहर क्यों मिलाया? तो तुम दोनों ने बिरयानी में जहर मिलाकर रामू को धोखा देने की कोशिश की। देखो मैं तुम दोनों को क्या करूँगा। मेरे पत्नी को हॉस्पिटल में भर्ती कराने के बाद मैं वापस आऊंगा और तुमको जेल में डाल दूंगा। मुझे माफ कर दो रामू, क्योंकि मुझे तुमसे जलन हो रही थी। मैंने तुम्हारे बिरयानी में खाने का जहर मिला दिया। मुझे भी माफ कर दो रामू, क्योंकि तुम्हारे बिरयानी के स्वाद हमसे अच्छा है, इसलिए मैंने तुम्हारी बिरयानी बदल दी, जिसकी वजह से इंस्पेक्टर मुश्किल में पड़ गया। कृपया इंस्पेक्टर से बात करें और हमें बचाएं रामू। यहाँ की बात हम दोबारा ऐसा नहीं करेंगे। दादी माँ, सॉरी मत बोलो, मैं आपसे बहुत छोटा हूँ। इंस्पेक्टर बहुत अच्छा इंसान है। सोमू, कृपया इससे बात ऐसे ना करें, ठीक है? ठीक है रामू। मैं उससे बात करूँगा, वह ज़रूर समझेगा और तुम दोनों को माफ़ कर देगा।